राजन जी आपके लिए बहुत ही प्यारा सा शायरी लेकर आए हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा। शायरी अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करते हैं। जिंदगी में आपकी अहमियत को बता नहीं सकते हैं, कि जिंदगी में आपकी अहमियत को बता नहीं सकते हैं, दिल में आपकी जगह को दिखा नहीं सकते हैं। कुछ रिश्ते बहुत ही अनमोल होते हैं, इनसे ज़्यादा आपको समझा नहीं सकते हैं। ख्याल रखिएगा रंजन जी। राजन जी आप बहुत अच्छे हैं। आई मिस यू।